जेकेएसएसबी ने एडवांस नोटिस निकाली है फॉर कंडक्ट ऑफ टाइप टेस्ट फॉर पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट एंड जूनियर असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर। तो नोटिफिकेशन आई है जूनियर असिस्टेंट की टाइप टेस्ट एडवांस नोटिफिकेशन, इसके बारे में बात करेंगे। स्वागत है आपका इन्फोग्राजी यूट्यूब चैनल में, मेरा नाम है नीतू कुमार। तो फाइनली जेकेएसएसबी ने नोटिफिकेशन निकाली है फॉर कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट एंड जूनियर असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर। जो एग्ज़ाम इसका टाइप टेस्ट का कंडक्ट होने वाला है 7 फरवरी। असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर का जी जो टाइपिंग टेस्ट है वो 7/2/2023 से जो है कंडक्ट होगा। कश्मीर बेस्ड कैंडिडेट को नीलेट श्रीनगर में जो टाइप टेस्ट लिया जाएगा और जम्मू बेस्ड कैंडिडेट को नीलेट जम्मू में इसका टाइप टेस्ट लिया जाएगा। 7/2/2023 से इसका जो शेड्यूल रखा गया है। जो एडमिट कार्ड जो टाइप टेस्ट के लिए निकालेंगे वो अलग से नोटिफिकेशन आपको जेकेएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी, वहाँ से आप आसानी से इसको चेक कर सकते हैं। तो फाइनली जो है टाइप टेस्ट जूनियर असिस्टेंट का निकाला हुआ है, 7 फरवरी से इसकी टाइप टेस्ट है। अब बात करेंगे किस एडवर्टाइजमेंट्स की जो है टाइप टेस्ट कंडक्ट होने वाली है। एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो 1/2022 की जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट आइटम नंबर 1 से 8, इसमें 34 पोस्ट हैं, इनकी जो है टाइप टेस्ट कंडक्ट होगा जम्मू में। और इसी साथ 1/2022 जूनियर असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर की आइटम नंबर 9 से 17, इसमें 55 वैकेंसीज हैं, इसका भी टाइप टेस्ट होगा नीलेट जम्मू और नीलेट श्रीनगर में। 7 फरवरी से एग्ज़ाम इसका टाइप टेस्ट कंडक्ट होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें। चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।